हेल्थ एंड फिटनेस, न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन, ब्यूटी टिप्स और रेगुलर प्रोडक्ट के वीडियो देखने के लिए आवर एंड यूजर बुक के लाल सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइए। दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट ऑयन और आप देख रहे हैं आवर एंड यूजर बुक। अगर आप एक अच्छा सा पीसी बिल्ड करना चाहते हैं अपनी वीडियो एडिटिंग के लिए, गेम के लिए, किसी हार्ड वर्क करने के लिए, तो मेरा ये जो रिकमेंडेशन है यही आपके सामने है। ये पीसी मैं बिल्ड कर रहा हूँ यूट्यूब के लिए और मेरे यूट्यूब के चैनल के लिए। तो ये पीसी की कंपोनेंट्स जो मैं बाज़ार से और अमेज़न से ख़रीदा हूँ, इसी का रिव्यू मैं आपके सामने अभी कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक एक करके बताऊँगा। सबसे नीचे है हमारा Ryzen 5 का प्रोसेसर। ये Ryzen 5 1600 प्रोसेसर है जो कि 6 कोर और 12 थ्रेड पे काम करता है। तो ये प्रोसेसर ओवर क्लॉकेबल है। तो ये प्रोसेसर आप वीडियो एडिटिंग के लिए पिक कर सकते हैं क्योंकि इसी बजट में आपको दूसरा प्रोसेसर नहीं मिलेगा। इसका मार्केट प्राइस है, मैं इंक्लूडिंग टैक्स आपको बोल रहा हूँ, इसका मार्केट प्राइस है 17,500 यानी 17,500 मैक्सिमम। इसका जो मार्केट प्राइस है, इसका जो बेस्ट बाय लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। ये आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों स्टोर में मिल जाएगा। मैं अमेज़न का लिंक इसका दे रहा हूं। उसके बाद मैं मदरबोर्ड को पिक कर रहा हूं। यहाँ पे गीगाबाइट का AB350 गेमिंग 3 मदरबोर्ड, जो कि मिड रेंज से लो रेंज में बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है। 10,000 अगर आपका बजट है मदरबोर्ड में, आप इस मदरबोर्ड को चूज कर सकते हैं। इसका अलग सा रिव्यू मेरे चैनल में है, नीचे डिस्क्रिप्शन में रिव्यू और ऊपर कार्ड में इसका रिव्यू है। ये मदरबोर्ड सिर्फ RGB लाइट को ही सपोर्ट नहीं करता, उसके साथ इसमें फैन का बहुत सारा पोर्ट है, 5 स्मार्ट फैन पोर्ट है। उसके अलावा ये USB 3.1 को Gen 1 और Gen 2 पोर्ट को भी सपोर्ट करता है। बहुत सारा एक्स्ट्रा फीचर्स है। इसका जो ऑडियो चिप है वो भी बहुत अपग्रेडेड है और इसके साथ यहाँ पे डैक पोर्ट भी मिल जाता है, जिसकी मदद से आप USB किसी हार्ड डिस्क, किसी पावरफुल डिवाइस को भी ऐड कर सकते हैं। ये रहा मेरा पिक मदरबोर्ड के लिए। इसका कीमत आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन स्टोर में मैक्सिमम 8,500 पड़ेगा। तो 8,500 के अंदर ये मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। उसके बाद हमारा ग्राफिक्स कार्ड वीडियो एडिटिंग के लिए इतना खास नहीं है, जरूरी नहीं है, मगर आप 4K वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, 4K वीडियो एडिट करना चाहते हैं, थोड़ा बहुत गेम भी खेल लेते हैं, तो मेरा सलाह है गीगाबाइट का जो मदरबोर्ड है, गीगाबाइट के साथ मेरा गीगाबाइट का ग्राफिक्स कार्ड दूसरे जोटेक या आसूस के मुकाबले में थोड़ा महंगा है, मगर फिर भी मैं गीगाबाइट को चूज किया हूं बेटर कंफर्टेबिलिटी के लिए। यहाँ पे मैं 1050 GTX को चूज किया हूं, जो कि 2GB DDR5 वर्सन है। 2GB 4GB 3GB ये कुछ मायने नहीं रखता है। आप यहाँ पे रैम मेमोरी पे मत जाइए। इसका जो बैंडविड्थ मेमोरी है ये 112GB है और यहाँ पे 640 आपको कूड़ा कोड मिलता है, जो वीडियो एडिटिंग के लिए थोड़ा बहुत हेल्प करता है। मेन हेल्प आपकी प्रोसेसर करेगा। उसके बाद हम बात करते हैं मेरा कैबिनेट। ये कैबिनेट मैंने हासिल किया है अमेज़न से। हासिल क्यों? इसको मैंने लाइटिंग डील में पाया था अमेज़न में। इसका जो मार्केट वैल्यू है लगभग इसका मार्केट वैल्यू है 7,500 रुपीज़ से लेके 8,500 रुपीज़ तक, मगर इसको लाइटिंग डील में मैंने अमेज़न से सिर्फ और सिर्फ 4,000 रुपीज़ में इसको परचेस किया है। इसका भी फुल एंड फाइनल रिव्यू नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसको चेक कर सकते हैं। इसका जो बेस्ट बाय लिंक ये भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया। उसके बाद हम बात करते हैं रैम की। रैम बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। यहाँ पे मैंने ए डाटा का रैम चूज किया है। ए डाटा का जो XPG वर्जन है रैम, और इसका जो FSB है आप देख सकते हैं 1800 यानी 2800 FSB। मदरबोर्ड के साथ जो लिस्टेड रैम आता है ये कभी कभी मिलना पॉसिबल नहीं होता है। मैं अमेज़न और लोकल मार्केट में भी सर्च किया था, नहीं मिल रहा था, इसलिए मैं ए डाटा का रैम चूज किया हूँ जो कि इसके साथ कॉम्पेटेबल है। उसके बाद हम बात करते हैं मेरा SSD का। अगर आप वीडियो एडिट कर रहे हैं तो SSD लगाना बहुत जरूरी है। नॉर्मल सी हार्ड डिस्क आपके लिए काम का नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे फास्ट प्रोसेसिंग चाहिए। तो यहाँ पे मैं किंगस्टोन का SSD यहाँ पे चूज किया हूँ। ये भी मैंने अमेज़न से खरीदा है, तो इसका भी बेस्ट बाय लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ। इसका अमेज़न में जो कीमत है, कभी कभी डील वगैरह ये सब चलता है, इसका अमेज़न में कीमत है लगभग 4,000 रुपया। कभी कभी लाइटिंग डील में इसको 200-300 कम में आप हासिल कर सकते हैं। इसका भी फुल एंड फाइनल रिव्यू नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अब हम बात करते हैं मेरा हार्ड डिस्क की।
ये भी एक Amazon की लाइटिंग डील का कमाल है। ये 3 TB का हार्ड डिस्क है। इसका जो मार्केट प्राइस है लगभग 7,500 रुपीज है, मगर इसको मैंने Amazon से लाइटिंग डील में 4,000 में परचेज किया है। आपको बिलीव नहीं हो रहा है शायद, क्योंकि 3 TB और 4,000 रुपीज ये पॉसिबल नहीं है, मगर जो फेस्टिवल डे सेल चल रहा था उसमें मुझे ये मिला है। ये हार्ड डिस्क मैंने Amazon से ऑर्डर किया है। साथ में ये आप देख सकते हैं, ये क्वांटम का एक केस है जो USB 3 पे काम करता है, और USB 3 के साथ ये बिल्कुल कंफर्टेबल है। आप चाहे तो इसको एक्सटर्नल हार्ड डिस्क की तरह भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं मेरी PSU की, जो हम SMPS बोलते हैं। तो SMPS यहाँ पे कूलर मास्टर वाट का 500 मास्टर वाट मैंने चूज किया है, क्योंकि ये 500 जो मास्टर वाट लाइट कूलर मास्टर का PSU है वो 18 प्लस ब्रॉन्ड पे काम करता है। मतलब ये 18 प्लस का मतलब है ये जितना आपका CPU, आपका जितना ग्राफिक्स कार्ड, आपका जितना मदरबोर्ड करंट कंज्यूम करेगा, सिर्फ उतना ही ये वॉल अडेप्टर से लेगा। तो बाकी के जो करंट है वो आपको खरोच नहीं होगा। तो ये 18 प्लस ब्रॉन्ड का कूलर मास्टर ये मैं मार्केट से खरीदा है। इसको Amazon में भी आप पा सकते हैं। इसका कीमत 3,500 से 4,000 के बीच अप एंड डाउन करता है। इसका भी बेस्ट बाय लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, और इसका फुल एंड फाइनल रिव्यू नीचे डिस्क्रिप्शन में है। उसके बाद हम बात करते हैं मेरा जो मॉनिटर से पहले हम बात करते हैं कैबिनेट फैन की। यहाँ पे मैंने 2 कैबिनेट फैन ऑर्डर किया था। पहला वाला जो है यहाँ पे सर्कल का ग्रीन एडिशन, ये ग्रीन कलर का है जो सफेद कैबिनेट के साथ मुझे अच्छा लगता है। और यहाँ पे एक RGB चेंजेबल लाइट, यहाँ पे ब्लू 7 कलर होता है। इसका भी फुल एंड फाइनल रिव्यू नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ये भी मैं Amazon से ऑर्डर किया था। तो इसका जो प्राइस है लगभग 599 यानी 600 रुपया, और इसका जो कीमत है ये 450 के आसपास। तो 450 और 599। इसके बाद हम बात करते हैं मेरा जो माउस, इसको भी मैंने लाइटिंग डील में पाया था। ये लॉजिटेक का ब्लूटूथ माउस है। ये बहुत ही अच्छा माउस है। इसके ऑफ ऑन बहुत सिंपल है, और ये बहुत दूर रेंज से ब्लूटूथ को एक्सेप्ट कर सकता है। ये मेरा फेवरेट माउस है। इसका जो बहुत सारा कलर में आता है, ब्लू आता है, ग्रे आता है। ब्लू माउस एक्चुअली मेरे पास है। इसका भी रिव्यू मेरे चैनल में है। ब्लू और रेड को मैंने इस पीसी के लिए परचेस किया है। इसके बाद हम बात करते हैं SMPS की। SMPS बहुत ही SMPS कूलर मास्टर मैंने दिखा दिया। इसके बाद हम बात करते हैं पावर UPS की। तो UPS यहाँ पे मैंने साइबर पावर का UPS चूज किया है। आप चाहे तो APC का खरीद सकते हैं। साइबर पावर के साथ 2 ईयर वारंटी आता है। इसका रिव्यू मेरे चैनल में है। इसका जो कीमत है, मार्केट प्राइस है 2,000 से 2,500 के बीच आपको मिल जाएगा। ऑफलाइन या ऑनलाइन स्टोर कहीं भी आपको मिल जाएगा। इसको आप परचेस कर सकते हैं। ये आपकी जो मेरा जो कॉन्फ़िगरेशन है, चाहे वो Ryzen 5 हो, मदरबोर्ड जो हो, ग्राफिक्स कार्ड जो हो, इसको ये संभाल सकता है। इसके बाद मेरा जो चॉइसेबल चीज़ है वो है मेरा मॉनिटर। इसको भी मैंने परचेज किया है Amazon से। ये लाइटिंग डील में था, थोड़ा 1,000 रुपया कम में मिला था। ये मेरा BenQ का 23 इंची मॉनिटर है। आप देख सकते हैं ये BenQ का 23 इंची मॉनिटर। ये मॉनिटर भी काफ़ी अच्छा है। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ मेरा मॉनिटर। ये मॉनिटर मेरा BenQ का मॉनिटर है, और ये मैंने Amazon से की डील में हासिल किया है। इसका जो कीमत है लगभग आपको मार्केट में ये आपको मिल जाएगा 10,000 के आसपास, मगर आपको Amazon से अगर खरीद रहे हैं तो 1,000 की छूट आपको मिल सकता है। मैं इसका बेस्ट बाय लिंक दे रहा हूं, और इसको मैं ऑन करके ही मैं आपको दिखाऊंगा। इसका भी फुल एंड फाइनल रिव्यू नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो कुल मिला के जो बजट हो रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप अगर पीसी बिल्ड कर रहे हैं, आप एक मॉनिटर ले रहे हैं, तो ये 23 इंची ये LED और IPS ग्रेड मॉनिटर है। आप देख सकते हैं यहाँ पे LED लिखा गया है, और ये IPS ग्रेड मॉनिटर है। तो IPS ही हमेशा लेना। ये मॉनिटर का कीमत हो गया आपको, मैं हाईएस्ट प्राइस बता रहा हूँ, थोड़ा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा इंक्लूडिंग टैक्स 10,000 रुपीज़। इसके बाद आता है मेरा जो UPS की कीमत 2,500। इसके बाद आता है SMPS की कीमत हो गया लगभग 3,500 के आसपास। 3 TB हार्ड डिस्क अगर ले रहे हैं, डील में शायद नहीं मिलेगा। तो 3 TB हार्ड डिस्क बहुत जरूरी है कि आप वीडियो एडिट कर रहे हैं तो इसको वीडियो को रखने के लिए बहुत सारी जगह चाहिए, तो स्पेस बहुत ही मायने रखता है। तो 3 TB हार्ड डिस्क लेना चाहते हैं तो 7,000 रुपया। और यहाँ पे आप SSD का इस्तेमाल कर रहे हैं तो SSD लगभग 4,000 यानी 4,000 रुपया। आप अगर रैम खरीद रहे हैं, रैम का प्राइस मैं बताना भूल गया था। रैम का एक्चुअली जो प्राइस है ये 6,000 के आसपास है। आप अगर 32 FSB या 1300 FSB 13,000 FSB लेना चाहते हैं, यानी 3,000 और 3,200 FSB लेना चाहते हैं, तो आपको
6900 के आसपास मिल जाएगा, मगर ये जो रैम है ये 6000 है, इसका 2800 FSB है। फैन, एक फैन है 8 GB फैन है 600 रुपया, और दूसरा वाला है आपको मिल जाएगा 450 में। अब हम बात करते हैं गीगाबाइट के ग्राफिक्स कार्ड। गीगाबाइट के ग्राफिक्स कार्ड का कीमत है 9000 रुपया, यानी इंक्लूडिंग टैक्स 9000। ये आपको अगर जोटैक लेना है, आसूस लेना है, तो 8500 के आसपास आपको मिल जाएगा ये 1050 वाला 2 GB वाला ग्राफिक्स कार्ड। प्रोसेसर इंक्लूडिंग ऑल टैक्स 7500 मैक्सिमम प्राइस आपको मिल जाएगा। ये जो मदरबोर्ड है इसका कीमत है 8500 रुपया, यानी 8500, और ये कैबिनेट की बाजार में कीमत है 6500 से 7500 के बीच। 1000 मैंने गैप बताया वो मार्केट टू मार्केट वेरी करता है, तो आप इसको थोड़ा चेक करके प्राइस लिस्ट को खरीदना। तो ये मेरा पूरा राइजन का बिल्ड का जो मटेरियल्स है वो मैंने इकट्ठा कर लिया है, और मैं राइजन को बिल्ड करूंगा और आपके सामने दिखाऊंगा ये मेरा जो मशीन है, नया मशीन, ये कितना काम का है। मेरा यूट्यूब चैनल में आप शायद देख रहे थे 1 महीने से कुछ वीडियो नहीं आ रहा था। मेरा जो पर्सनल पीसी है उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रहा था, तो इसलिए मैंने नया पीसी बिल्ड करने के लिए सोचा है, और नया पीसी मैंने आज ही बिल्ड करूंगा, और आपको बाद में वीडियो में इसको कैसे बिल्ड करना है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। वीडियो को इतना बात देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर आप जरूर कर सकते हैं। इस सब का प्राइस लिस्ट और इसका जो बेस्ट बाय लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहां से चेक कर सकते हैं। मैं आयन आपसे विदा लेती हूँ, हम फिर मिलेंगे इसी चैनल में। नमस्कार।